जिस कदर आज पंजाब डूबा हुआ है वो हम लोगों की हेल्प से ही उठ सकता है। एक इंसान दूसरे इंसान की मदद करे तो इसे ही इंसानियत कहते हैं। आज मैं आपसे कुछ डाटा साझा करना चाहूंगी। पंजाब और हिमाचल प्रदेश के स्कूल 7 सितंबर तक बंद कर दिए गए हैं। कहा जा रहा है कि पंजाब के 1400 गांव बाढ़ से हिट हुए हैं और ये तो सिर्फ डाटा है जो सामने आया है। अभी तो हमें ये नहीं पता कि इसके अलावा कितने लोग कहाँ गए अपने घर वालों को छोड़ के, जिंदा भी हैं कि नहीं है। कहा जा रहा है 1,48,590 हेक्टेयर की जमीन जिसपे गेहूं उगाई गई है, जिसपे अपनी सारी फसलें, चावल उगाए गए हैं, वो सारी जमीन डूबी हुई है। भगवंत मान ने ये रिक्वेस्ट करी है पंजाब को कि आने वाले टाइम में शायद बाढ़ और ज्यादा खतरनाक हो जाए उन सभी के लिए जो पंजाब में रह रहे हैं। पंजाब की 23 जिले अफेक्टेड हुए हैं बाढ़ से, जिसमें अमृतसर, फैजलका, होशियारपुर, गुरदासपुर ऐसे कई डिस्ट्रिक्ट आते हैं। बात करते हैं हम जिन लोगों ने मदद करी है। बहुत सिंगर सामने आए हैं जैसे दिलजीत दोसांझ, एमी विर्क, रंजीत बावा। ऐसे ही हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। और अभी तो ये इंसानों की है बात, पशुओं का तो हमें पता ही नहीं। जो वीडियोस मैंने देखी हैं उसमें पशु फ्लोट कर रहे हैं, उनको सांस नहीं आई पानी के अंदर। यही टाइम है, आप किसी फाउंडेशन से जुड़िए या किसी ट्रस्ट से जुड़िए। आपसे जितनी मदद हो सकती है आप आगे आइए। हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, पंजाब की मदद कीजिए और इंसानियत दिखाइए, क्योंकि आखिर में एक इंसान ही एक इंसान के काम आता है। थैंक यू।